कभी सोचा हमें हिचकी क्यों आती है? मतलब दादी ने तो यही बताया था, जब तुम्हारे ताता के चाया के बेटे के बुआ के फुफ्फा की बेटी तुम्हें याद करे तब तुम्हें हिचकी आती है। ओए होए क्या बात है, पर ऐसा नहीं होता। चलो मैं बताती हूँ। हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर डायफ्राम नाम का एक मसल्स होता है। ये मसल्स हमारी सांस को कंट्रोल करता है। जब हम फास्ट खाना खाते हैं या ज्यादा कोल्ड ड्रिंक पी लेते हैं तो हमारा पेट फूल जाता है, और पेट फूलने की वजह से डायफ्राम को जगह नहीं मिल पाती ऊपर नीचे होने के लिए, और वो झटके से मूव करने लग जाता है, जिसकी वजह से लंग्स भी सही से काम नहीं कर पाते, और हमारे गले का गेट जो अभी तक सही से काम कर रहा था उसको भी दौरे पड़ने लग जाते हैं, और वो भी अचानक से खुल बंद करने लगता है, जिसकी वजह से हवा अटकती है और आवाज आती है। अरे दादी यार, फिर से याद कर रही हो क्या?